मैंने क्रोमा से ऑर्डर किया है। ये मेरा फर्स्ट ऐसा फैंसी कीबोर्ड है। मैं बहुत कंफ्यूज थी बिटवीन ब्लू कलर एंड पिंक कलर, बट आई डोंट नो, फिर मैंने अचानक ये ऑर्डर कर दिया। लेट्स सी। इसका MRP कहाँ पे लिखा है? यस, सो इसका MRP 3500 है, लेकिन ये मुझे क्रोमा से 2223 में मिला। आई मीन ऑलमोस्ट 1200। ठीक है, लेट्स ओपन इट। स्ट्रगल इज रियल। आई डोंट नो ये ओपन क्यों नहीं हो रहा। ओके, सो ये आप देख सकते हैं, एक ब्रश है, फिर कीबोर्ड है, पेज बहुत छोटा है ये, और एक माउस है। तो ये कुछ इन्फॉर्मेशन है, लाइक व्हाट बटन यू कैन यूज, आप सुन सकते हो। और माउस, एक्चुअली मैं माउस से हैप्पी नहीं थी बिकॉज आई वांटेड पिंक कलर का माउस और एनी अदर कलर, नॉट जस्ट ब्लैक। बट ठीक है, अभी इसके सब यही आता है तो वी कैन नॉट डू एनीथिंग। है क्यूट, लेकिन ये एंड माउस के क्लिक का आवाज आता है। सो मैं इसको अभी कनेक्ट करके दिखाती हूँ आपको। सो इसकी बैटरी यहाँ पे दी है उन्होंने। सो इसके ऊपर ये प्लास्टिक का कवर आता है, वी कैन टू रिमूव। 2 AAA बैटरी लगती है। नाउ आई एम एडजस्टिंग इट। सो ये माउस है। ओके, सो यहाँ पे उसका USB रिसीवर है, और अगेन 1 AA बैटरी। सो आई नीड टू रिमूव द प्लास्टिक अगेन। सो दिस इज नाइस कि यहाँ पे जगह दी है इन्होंने USB रिसीवर की। सो लाइक गुम ना जाए, अगर हम वापस यहाँ पे रखना चाहे तो रख सकते हैं। सो आप अभी देख सकते हैं मैंने ये कनेक्ट कर लिया है लैपटॉप से मेरे। सो यहाँ पे USB रिसीवर लगा लिया है, और माउस काफ़ी अच्छा है, तुरंत रिस्पॉन्ड कर रहा है। फिर से एंड क्लिक आवाज इज नाइस। If you see, अगर मैं कुछ लिखती हूँ, सो अब मैं कुछ टाइप करके दिखाऊंगी। हेलो जी, हाउ आर यू, प्लीज सब्सक्राइब टू माय चैनल। जैसे सब लोग बोलते हैं वैसे मैं भी बोल रही हूँ। ओके,
एंड मेरा वन ऑफ द रीज़न था वायरलेस कीबोर्ड एंड माउस बाय करने का, बिकॉज मेरे लैपटॉप में ये लोग ने पेज अप पेज डाउन को फंक्शन के यूज़ करके आई नीड टू यूज़, सो दैट्स वेरी बैड। मुझे पीटना है ये लोग को जिन्होंने ये पेज अप पेज डाउन ऐसे इंडिपेंडेंट बटन्स नहीं दिए हैं। क्या ज़रूरत है उनको निकालने की, समझ में नहीं आता है मुझे। और ये सी और कैलकुलेटर का बटन क्यों दिया है पता नहीं। टक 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 टक, मज़ा आता है। ये एक्सपेंसिव है थोड़ा सा, लेकिन आपको क्रोमा से अगर सेल मिल लोगे या फिर टाटा क्लिक पे भी मिल रहा था, सो ये आपको 2200 में मिल जाएगा विथ फ्री डिलीवरी। सो 2200 इज़ फाइन विथ वायरलेस कीबोर्ड एंड माउस। एंड ऑफ कोर्स ये आपको आवाज़ करेगा, which I like. So it's the button colors are pink, then peach, then baby pink, then normal pink, then white, then red. Yeah, that's it. और एक चीज़ यहाँ पे, first one is num lock key indicator, then the second one is caps lock indicator, and third one is USB receiver is connected properly or not, also low battery indicator. एक्चुअली ये बहुत क्यूट है। अभी मुझे हो रहा है काश मैंने ब्लू भी बाय कर लिया होता। अगर कोई मुझे गिफ्ट करना चाहता है तो ब्लू कलर, ग्रीन कलर, सब कलर मुझे गिफ्ट कर सकता है। सो मैंने और भी कीबोर्ड्स की लिंक दी है डिस्क्रिप्शन में, प्लीज़ जाके देखिए और अपनी लाइफ कलरफुल बनाइए। बाय बाय।